Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Thank you very much. We will now start with our program, but before that, there are just a couple of things which I thought I should mention. First thing first, this program is being hosted on the business platform of ASEED International Innovative Learning School, which is in Knowledge Park, Greater Noida. We are extremely grateful to them for letting us use their Zoom platform. Thanks to Professor Nagendra Singh for arranging this. और दूसरी बात यह कि आज की शाम की निजामत की जिम्मेदारी आप लोगों ने मेरे नाजुक कंधों पर डाली है, तो उम्मीद करूंगा कि मैं आपकी उम्मीदों पे खरा उतरूं। ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा आपके लिए, क्योंकि आज मैंने ऊपर बात की थी और ऑलमाइटी से मैंने ये रिक्वेस्ट की है, ये गुजारिश की है, ये इल्तिजा की है कि इतनी शक्ति इन्हें देना जाता कि ये मुझे बर्दाश्त कर पाए। और आजकल हमारा एक्चुअली डायरेक्ट कनेक्शन भी है भगवान के साथ, हमारे नुमाइंदे श्री सतीश मल्होत्रा जी उन्हीं के साथ रहते हैं आजकल, तो उनसे मैंने सिफारिश भी करवा दी है। So you people will have to tolerate me for the next 90 minutes or so. The second thing is that this program will be conducted in the common English language. Part of it will be in Hindi, part of it will be in English. Wherever I get stuck in English, English meri koi bahut achhi nahi hai. I'll switch over to Hindi, aur jahan Hindi mein atkunga, English pe aa jaunga main. Two more things. One, that we will be keeping every participant on mute except the active speaker and the anchor, which is myself. So everybody else will be on mute. If for whatever reason you get unmuted, my request is that you please put yourself on mute yourself, because we don't want any disturbance during the conduct of the program. And also, I think if we are on mute, we'll be able to finish up the program on time. The place from where I'm hosting this program, there are instances of power outages. And in case that happens, there is a possibility that I may vanish from the screen for whatever reason. Rest assured, in case that thing happens, I'll be back in maximum 60 to 90 seconds. So I don't think that should impact the program very much. Though we have made arrangements of UPS and all, but still, you know, these are machines and can malfunction. So with that, we should be starting the program. So main shuru karta hu aaj ka program in alfazon ke saath ki khuda khuda hum tere naam se aagaaz karte hain, khuda hum tere naam se aagaaz karte hain, tere bande hain, teri rehmaton pe naaz karte hain. फकत तेरी मदद तेरी सपोर्ट के भरोसे पर हमें उड़ना नहीं आता मगर परवाज करते हैं. अंजाम उसके हाथ है, आगाज करके देखते हैं, भीगे हुए पर है तो क्या, परवाज करके देखते हैं. मल्होत्रा जी की यादों का पिटारा खोलने के लिए मैं सबसे पहले इनवाइट करूंगा सुशील लीखा जी को कि वो आए और हमें वो गाना सुनाए जो मल्होत्रा जी को बेहद पसंद था, वक्त करता जो वफा आप हमारे होते हम भी औरों की तरह आपको प्यारे होते. ओरिजिनली संग बाय मुकेश फॉर द फिल्म दिल ने पुकारा, सुशील कुमार लीखा जी, ओवर टू यू प्लीज. अपने आप को अनम्यूट कर लें. कर लिया मैंने. वक्त करता जो वफा, वक्त करता जो वफा आप हमारे होते, हम भी औरों की तरह, हम भी औरों की तरह आपको प्यारे होते. वक्त करे तकदीर में पहले ही से कुछ तो गम है, अपनी तकदीर में पहले ही से कुछ तो गम है, और कुछ आपकी फितरत में वफा भी कम है, वरना जीती बाजी तो ना हारे हो
हम भी प्यासे हैं ये साकी को बता भी न सके, हम भी प्यासे हैं ये साकी को बता भी न सके। सामने जाम था और जाम उठा भी न सके, काश हम गैर थे महफिल के ना मारे होते, वक्त करता जो वफा आप हमारे होते, वक्त करता जो दम घुटा जाता है सीने में फिर भी जिंदा है, दम घुटा जाता है सीने में फिर भी जिंदा है। तुमसे क्या हम तो जिंदगी से भी शर्मिंदा है, मर ही जाते ना जो यादों के सहारे होते, वक्त करता जो वफा आप हमारे होते, हम भी औरों की तरह, हम भी औरों की तरह आप प्यारे होते, वक्त करता जो वफा। थैंक यू वेरी मच लिखा जी, बहुत खूब गाया आपने। आपके पास हम एक बार फिर आएंगे, आपकी मधुर आवाज में एक और गीत सुनेंगे आपसे। दोस्तों एक सांस सबके हिस्से से हर पल घट जाती है, एक सांस सबके हिस्से से हर पल घट जाती है, कोई जी लेता है जिंदगी किसी की कट जाती है। जिंदगी कैसे जी जाती है ये कोई मल्होत्रा जी से सीखता, जिंदा दिली की जीती जाती मिसाल थे वो। और सिर्फ जिंदा दिली ही नहीं, दूसरों की हौसला अफजाई कैसे करते हैं ये भी हमारे मल्होत्रा जी से कोई सीखता। और उसकी एक मिसाल देने के लिए अब मैं बुलाता हूँ GS गुप्ता को, जो कि हमारे ग्रुप के जाने माने कवि हैं। वो हमें सतीश मल्होत्रा जी और रेणु जी की साथ जुड़े हुए कुछ उनकी अपनी पर्सनल यादों से वाकिफ करवाएंगे हमको। GS गुप्ता, द नेक्स्ट 3 मिनट्स आर ऑल योर्स, टेक ओवर प्लीज, अनम्यूट कीजिए। आ रही है आवाज? हाँ आ रही है। माना कि ये सच है सतीश जी और रेणु जी से हमारा रिश्ता खून का तो ना था मगर ये भी सच है, प्यार आदर के इस तरह का रंग लहू से बस थोड़ा ही कम था। You can see the attire of Mrs. and Mrs. Malhotra in the background, red color, me also wearing red color. This photo was taken by my wife in the month of September when we last met in our park. Satish ji ko we have been knowing from our adda days when we used to meet there quite very often, every day almost, and then we used to meet Mrs. Renu also occasionally. They were a wonderful couple, and our family bonding became more close when I was recovering from my hip joint surgery in the year 2019, and he came to meet me. And after meeting and when he was going back, he returned back and came back on the door of my bedroom. And he said, I cannot go without this. And he saluted by both hands and then he left. So that
gave me a lot of courage at that time. And after that, in 2020, when Corona was there, and I was again recovering from my surgery, he would always invariably call every other day and he'll ask, kaisa hai? Kaisa hai? But that gave a elder brother's feeling. And I was so touched by that. And we are fortunate that we had a so close relationship with him. So as soon as I heard that news of his demise, I just penned down a few lines. जो मेरे जज्बात को बयां करती है उन लाइनों को मैं पढ़ के सुनाता हूँ. सतीश और रेनू, आप थे हमारे राम सीता की जोड़ी. आप थे हमारे राम सीता की जोड़ी. ना बिछड़ने का वादा बखूबी निभाया. भगवान के यहाँ भी बरकरार है अब जोड़ी. बरकरार है अब जोड़ी. छोड़ गए आप तो हम सबको. छोड़ गए आप तो हम सबको. भुला ना पाएंगे हम आप दोनों को. भुला ना पाएंगे आप दोनों को. सतीश जी कैसा है कहकर मेरा हाल कौन पूछेगा. दोनों हाथ उठाकर सलाम मुझको कौन अपनाएगा. रेणु जी कौन हमको बालकनी से आवाज लगाएगा. उतर कर आकर कौन हमारे साथ फोटो भी खिंचवाएगा. फोटो भी खिंचवाएगा. भाई भाभी की कमी ना पूरी हो पाएगी. भाई भाभी की कमी पूरी ना हो पाएगी. आप दोनों की याद बहुत ही आएगी. बहुत ही आएगी. जब जब याद आएगी बहुत सताएगी. जब जब आएगी बहुत सताएगी. दोनों साथ हो ये सांत्वना दे जाएगी. लेकिन दोनों साथ हो ये सांत्वना दे जाएगी. आई लैंड माय दिस रिसिटेशन बाय सैल्यूटिंग बोथ ऑफ देम. थैंक यू. बहुत बहुत शुक्रिया जी एस. दैट वाज अ ब्यूटीफुल ट्रिब्यूट. बस अब यादें ही रह गई. कंडोलेंस मीटिंग है. तू ही बता हमें दिले बर्बाद क्या करे. तू ही बता हमें दिले बर्बाद क्या करे. उनको करे ना याद तो फिर याद क्या करे. हम पर सतीश जी और रेणु जी का प्यार और उनका आशीर्वाद यूं ही उधार रहने दो. बहुत हसीन है ये कर्ज. हमें कर्जदार रहने दो. आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मैं बुलाता हूँ सतीश मल्होत्रा जी के नेमसेक सतीश तिवारी जी को कि वो हमें एक ऐसा गाना सुनाएंगे जो विच इन माय ओपिनियन यू नो फिट्स मिस्टर सतीश मल्होत्रा टू द टी. कहते हैं कि दोस्ती में खुदा होता है. दोस्ती में खुदा होता है. ये महसूस तब होता है जब दोस्त जुदा होता है. महसूस तब होता है जब दोस्त जुदा होता है. और अगर दोस्त हो सतीश मल्होत्रा जी जैसा तो आवाज यही निकलती है कि तेरे जैसा यार कहाँ. आइए ये गाना सुनते हैं सतीश रिवाड़ी जी की आवाज में. ओवर टू यू सतीश रिवाड़ी. तेरे जैसा यार कहाँ. कहाँ ऐसा याराना. तेरे जैसा यार कहाँ. कहाँ ऐसा याराना. याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना. तेरे जैसा यार कहाँ. कहाँ ऐसा याराना. याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना. मेरी जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के बैठा दिया फलक पे.
मुझे खाक से उठा के मेरी जिंदगी संवारी, मुझको गले लगा के बैठा दिया फलक पे, मुझे खाक से उठा के यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना। याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। मेरे दिल की ये दुआ है कभी दूर तू न जाए, तेरे बिना हो जीना वो दिन कभी न आए। मेरे दिल की ये दुआ है कभी दूर तू न जाए, तेरे बिना हो जीना वो दिन कभी न आए। तेरे संग जीना यहाँ तेरे संग मर जाना। याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना, तेरे जैसा यार कहाँ ऐसा यारा ना। याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू वेरी वेरी मच। आई एम श्योर ऊपर बैठे मल्होत्रा जी ये सुन के बहुत खुश होंगे। मेरी आवाज पहुंच रही है? Somebody should tell me। थोड़ा स्टिल हो गए थे तुम, आवाज भी नहीं आ रही थी तब। अब आ रही है। Why can't I hear anybody? Hello. Can you hear me? Can you hear? Mute है ना हम लोग। Hey, can you hear me? No. I can't hear anybody. Can you hear me? You cannot hear me? Mute है, mute. Romi जी, आपकी आवाज बहुत साफ है। अब चलेगी। एकदम आवाज आ रही है। हाँ आवाज पूरी आ रही है, आवाज क्लियर आवाज आ रही है। अरे हम सब, अरे अरे हम सब म्यूट हैं। How can you hear? वो नहीं सुन पा रहे। नहीं आ रही, आ रही। Romi ji, are you able to hear? रोमी फ्रीज हो गए हैं। मेरा ख्याल फ्रीज नहीं हुए, कुछ हाँ इनको आवाज की प्रॉब्लम है। सर बोलो, आपकी आवाज आ रही है, बोलो प्लीज गो अहेड। He is not able to। रोमी जी को नहीं आ रही, बाकी सबको आ रही है भाई। बोल रहा हूँ, हमें आ रही है। इसको फोन करें। नहीं नहीं फोन से मुश्किल हो जाता बीच बीच में। आज तो कुछ दिस सम इशू विद डाटा। मॉर्निंग में तो कभी नहीं हुआ इनको प्रॉब्लम। रोमी जी, गाइस कैन यू गाइस हियर मी? यस हां जी, हां जी रोमी जी। यस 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 आप? यस वी कैन हियर यू। मैं इनको मैसेज करते हैं कि ये क्या, ही कैन कंटिन्यू। आप जब बोलते हो कि कैन यू हियर मी तब सुनाई देते हो, बाकी टाइम फ्रीज रहते हो। कोई फोन कर रहा है उनको? नहीं मैसेज कर दो, वो कर रहे हैं, गुप्ता जी कर सकता हूँ। जी गुप्ता कर रहा, उठा नहीं रहा, लेकिन वो स्टिल पे है। वो कुछ गड़बड़ है। नहीं डोंट मेक व्हाट्सएप कॉल, मेक अदर कॉल। हां ये उठा लिया, स्टिल नहीं है।
Would you like to log in again? Or the next person begins, I think he will get connected. आप आपको हम लोग सुन रहे हैं, आप काम को आगे बढ़ाइए, आवाज आ जाएगी. ना जी, मिस्टर विजय खन्ना टू कंटिन्यू. आई थिंक he becomes वो ना वो हो जाते हैं, स्टिल हो जाते हैं, उनकी नहीं आ रही आवाज. नहीं, उनको कहना पड़ेगा कि आप शुरू करें. he should log in again. मिस्टर खन्ना का बारी है ना, वो शुरू कर देंगे. चलो शुरू करो खन्ना जी. खन्ना जी शुरू करें, उनकी आवाज आ जाएगी, कभी कभी नेट का चक्कर होता है. एक मिनट यार, तो नमस्कार. ये बस रिकॉर्डिंग है, रिकॉर्डिंग नहीं हो पाएगी. सुजय प्लीज गो अहेड. अरे दोस्तों नमस्कार. I will try and speak as clearly as possible. अगर कुछ ना समझ पाओ तो माफ कीजिएगा. To say that Renu ji and Satish ji were larger than life characters would be an understatement. They will always be remembered as one of the greatest friends we had. Their eye to details and intricacies were only surpassed by their incredible positive influence and zest for life. I remember two instances with Renuji and Satish ji, which are very close to my heart. So what happens is, one day Satish ji calls me at 11 o'clock in the morning. And he tells me, "Ke Vijay, am I supposed to be a prisoner in my own house?" Main sir, aap kaisi baatein kar rahe ho? कहते यार, मेरे को रेनू ने बोला है कि अपने कमरे में रहना 3 घंटे, बाहर मत आना. तो विजय अगर वो नहीं बोलती तो कोई दिक्कत नहीं थी, मैं शायद 5 घंटे भी बैठा रहता. अब उसने बोल दिया ना, तो अब मुझे तो 5 मिनट बाद याद आ जाएगा बाहर कुछ काम होगा. मैं सर, एक काम करो, आप मेरे पास आ जाओ. इसे विजय एक दिक्कत है, मैंने शेव नहीं करी, नहाए नहीं, कपड़े नहीं चेंज करे, एज एज वेयर एज आऊंगा. मैं सब बिल्कुल ऐसे आ जाओ. कुछ पहने हुए आपने? कहते हैं कुर्ता पजामा डाल रहे हैं. मैं सर बिल्कुल आ जाओ, एज इट इज आ जाओ. वो सर्वेंट क्वार्टर से निकले और जब तक पहुंचे, कमाल है रेनू जी का, शी सेंस के सती निकल गए. एंड शी रैन टू द लेफ्ट एंड शेर, कहाँ जा रहे हो? ये सर विजय के पास जा रहे हो. तो शेर, ठीक है विजय के पास जाओ, कपड़े तो पहन जाओ. तो शी रैन इन गॉट हिज जैकेट, तो जैकेट पहनी और मुझे टावर के नीचे मिले, टावर 10 के नीचे. हम दोनों गए सब मेरी गाड़ी में. I was driving, he was sitting next to me and he was jumping like a school kid. He was so happy. तो ऐसे मैं कहा, क्या हुआ? कहते विजय, मैंने स्कूल में कॉलेज में कभी नहीं किया, आज पहली बार मेरी जिंदगी में इम्प्रॉम्प्टू एज इज वेयर निकला, कोई प्लान नहीं, कोई कुछ नहीं, तैयार नहीं हो, कुछ नहीं किया. सब हम दोनों गए, हमने पिक्चर देखी. पिक्चर के बाद वी वेंट टू रेस्टोरेंट लॉजिक मॉल में, वी हैड अ ग्लास ऑफ बियर एंड वी हैड फिश एंड चिप्स अलोंग विद इट. आई थिंक 3:30 का टाइम था, रेनू जी का फोन आया सतीश जी को. कहते हैं सतीश कहाँ हो? ही सेड विजय के साथ हूँ. कहते हैं वो तो मुझे मालूम है, विजय के साथ कहाँ हो? ही सेड हम बियर पी रहे हैं, फिश एंड चिप्स खा रहे हैं. कहते हैं बहुत अच्छी बात है, वो मेरी फ्रेंड चले गए, आप घर आ जाओ. ये सर देखता हूँ. ये बोलने के बाद ये डिस्कनेक्ट द फोन एंड बड़े खुश हो. अच्छा सर क्या कर रहे हो? कहते आई हैव टोल्ड हर कि देखता हूँ, आज इन से आ रहा हूँ, अब तो अपनी मर्जी से जाऊँगा मैं. एक मिनट के बाद रेनू जी का फोन आता है मेरे को, कहते विजय आई नो यू आर एंजॉइंग, प्लीज कीप ऑन एंजॉइंग, चाय मेरे साथ पीना. तो शी न्यू द टैक्ट कि किसको कहाँ पे पकड़ना है.
ही न्यू के टीजे को 5 बजे चाय पीनी होती, तो 5 बजे तक ये लोग आ जाएंगे। सर विश्वास करें आप लोग, मैं और सतीश जी 4:30 बजे घर पहुंच गए। बट दैट डे ही वॉज ओवरजॉयड, ही डिड समथिंग विच ही हैड नॉट डन इन लाइफ एवर। एक वाक्य ये है सर मेरी जिंदगी में, एक वाक्य है सतीश जी और रेणु जी की गोल्डन जुबली 50th एनिवर्सरी थी, वेरी नाइस, ऑन द 4th ऑफ मार्च लास्ट ईयर। मेरे को आरती के मैसेज आता है कि द ड्रेस कोड इज ब्लैक एंड गोल्ड। अब ये 4 की सुबह मुझे मैसेज आया, मैंने सतीश जी और रेणु जी को एक अनडिस्क्लोज प्लेस पे लेके जाना था। मैं सब सुबह 9 बजे दुखी था कि मतलब ब्लैक सूट तो है मेरे पास, लेकिन गोल्ड क्या करूंगा, मतलब गोल्ड बेल्ट पहनूंगा क्या करूंगा, समझ नहीं आ रहा था। 4 घंटे के बाद दुखी होकर मैंने रेणु जी को फोन किया, मैं मैडम ये ब्लैक एंड गोल्ड क्या होता है, कहते विजय कुछ नहीं करो, यू जस्ट वेट। तब आधे घंटे में उनकी मेड आती है एंड शी गेव मी अ गोल्डन कलर सैटिन का पॉकेट स्क्वायर, कहते विजय पॉकेट स्क्वायर लगा लूंगा आप ब्लैक एंड गोल्ड हो गई। तो शी वाज सो कंसर्न, मतलब उनको कोई परेशानी बता दो ना वो सॉल्व कर देंगे। आपको एक छोटा वाक्य बताता हूँ मैं, हम लोग गए थे भीमताल, तो एक दिन हम भीमताल से गए नैनीताल और घूमते हुए पहुंच गए भवाली। भवाली इज द फ्रूट बास्केट विच सतीश जी टोल्ड मी, द फ्रूट बास्केट ऑफ उत्तराखंड इज भवाली। हम वहां बाजार में घूम रहे थे, बाजार के बगल में मेन रोड थी, तो सतीश जी ने सड़क क्रॉस कर ली थी, मैं और रेणु जी क्रॉस कर रहे थे, हमारे पीछे सुनीता सेठ जी आ रहे थे, रेणु जी के फ्रेंड, हम 4 लोग गए थे। वो देखते देखते शी रैन अक्रॉस द रोड, उधर से ट्रक आ रहा था, तो मैं जोर से चलाया, मैं रेणु जी, शी डिड नॉट स्टॉप एंड शी क्रॉस द रोड। और वहां रोड क्रॉस करने के बाद यू नो शी डस्ट टू मी, बोले एल्बो बैक कि मैं जीत गई, मतलब ये जज्बा था उनका, शी वाज सो स्पाइटी। मैं और सतीश जी ने बहुत शामें इकट्ठे गुजारी हैविंग ड्रिंक्स एंड डिनर टुगेदर। तो हम नॉर्मली सतीश जी का टाइम था सोने का 10:30, 10:30 के बाद यू कैन मेक आउट कि इज नॉट कंफर्टेबल, तो आई न्यू कि 10:30 बजे उनको सोना आएगा, तो मैं 10:25 में निकलता था, गेट पे बाय बाय होती थी, उनकी मैं लक्षण रेखा बनाई हुई थी कि साहब इस लाइन से आगे नहीं आना आपने, तो मैं उनको बोलता था गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स, स्लीप टाइट, तो वो मुझे बोलते थे गुड नाइट गुड नाइट, पार्टिंग इज सच स्वीट सॉरो दैट आई शुड से गुड नाइट टिल इट बी मोर। मैं रोज जैसे जीएस गुप्ता साहब डबल सूट मारते थे ऐसा हमारा खेल था, तो मैं सूट मारता था कि सर ये तो शेक्सपियर का आपने डाला। आई प्रे दैट द मेनी हैप्पी मेमोरीज ऑफ सतीश जी एंड रेणु जी विल ओवरकम द सैडनेस एंड पेन दैट वी हैव फेल्ट स्पेशली आरती एंड सुजित इन दीज लास्ट फ्यू डेज। थैंक यू। Thank you very much, Vijay. I'm sorry, I lost you guys in between totally. My sincere apologies for that. Not all. But in any case, the next on list was Vijay Khanna only. So I'm glad he took over and he spoke. Actually, हमारे ग्रुप में दो ऐसे मेंबर हैं, एक मदन बांगा और एक विजय खन्ना, जो who post lovely quotes on our WhatsApp group every morning. And I make it a point to read these quotes. A couple of days back, Madan had posted a lovely quote, which I really liked, and I wish to read it out for everyone to listen. It said that don't live as a person, live as a personality. Person will die one day, but personality will live forever. Now tell me, on hearing this quote, do all of you also picture a man and a woman like I did when I read this? Yes.
were not our dear Satish ji and Renu ji personalities who will live forever. ये अलग बात की वो खामोश खड़े रहते थे, ये अलग बात की वो खामोश खड़े रहते थे, फिर भी वो बड़े थे और बड़े ही रहते थे। ऐसे दरवेशों से मिलता है हमको हमारा शिजरा, जिनके जूतों में कई ताज पड़े रहते थे। I now invite another friend of ours who, in my opinion, was very very close to Malhotra, just like Vijay Khanna was very close to them. His name is Rajesh Jairath. I don't know, is he around, Rajesh? I'm sure he also has something to say. May I request him to share his thoughts? Rajesh ji, unmute. आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है राजेश, please carry on. Good evening, everyone. Good evening. Today we have gathered here to pay tribute to Mr. and Mrs. Malhotra. It was a major shock to know that both of them passed in the second wave of COVID-19. They were in our prayers every day, but unfortunately our prayers were not answered. Mrs. Malhotra, beautiful and a gentle soul, was full of love, energy and kindness. We feel lucky that we got a chance to be in her presence, playing rummy together and eating a wonderful food. Renu ji always carried a smile and brought happiness and laughter wherever she went. It would be a sin not to show gratitude for this remarkable couple. Satish ji was an equally vibrant and a happy soul with utter benevolence and a gentleman attitude. We can never forget his one line, witty one-liners, and his love for Rabi and traveling. We pray specially for Aarti and Dr. Sujit Nagrath and rest of the family as well, and hope they muster enough strength to cope with this major sadness. We are always there for Aarti and Sujit, and hope Satish ji and Renu ji remain in peace and in heaven always. Thank you, Rajesh. नमस्कार अंकल आंटी, मैं उन्होंने अंकल आंटी बोलती थी क्योंकि काफी डिफरेंस था हमारी एज में, बट जब भी हम लोग मिलते थे तो कभी ऐसा लगता नहीं था कि इतनी ज्यादा हमारा एज डिफरेंस है, और वो मेरा नेम से की था कि रेनू, और कहीं भी नीचे जब पहले लॉकडाउन से पहले लास्ट से कहीं भी वॉक करते हुए अक्सर हम मिल जाते थे, और बहुत ही ब्लेसिंग देती थी उनका, सबसे अच्छा ही होता था बहुत ही ब्लेसिंग देना। और हम लोग जब लॉकडाउन से पहले मिलते थे, बहुत बार हमने रमी खेली, बहुत बार हमने एक साथ बैठ के डिनर भी किया, गेट टूगेदर्स किए, बहुत इंजॉय किया उनके साथ। कभी लगा नहीं कि वो इतने उम्र में हमसे बड़े हैं, मतलब दे वर फुल ऑफ लाइफ। एंड मैं आरती और सुजीत जी से मेरी मतलब शब्द फेल हो गए कि कंडोलेंसेस उनको कैसे करूं। जब मुझे पता लगा उनके बारे में तो मैं तो विजय जी से भी बात करने की मैं कोशिश नहीं की, कितने दिन मैंने उनसे बात नहीं की कि मैं उनसे बोलूंगी क्या, क्योंकि मैं जानती थी विजय जी उनके दिल के सबसे करीब थे, खन्ना जी उनके दिल के सबसे करीब थे। और उनकी का तो ऐसा जेस्चर था हमारे लिए कि लॉकडाउन जब हुआ लास्ट ईयर तो मैं उनसे कहती थी कि मुझे केक नहीं बनाना आता, तो वो बोलती थी ठीक है, ये तो मेरे तो बाएं हाथ का खेल है, और वो मुझे अक्सर ही बच्चों के लिए कई बार मैंने उनके हाथ का केक खाया, उन्होंने मुझे केक बना के दिया विद ब्लेसिंग्स एंड लव। हमेशा वो हमारी प्रेयर्स में रहे ऑलवेज। मेरे पास कोई शब्द नहीं है आरती के लिए, क्योंकि आई कैन अंडरस्टैंड आरती का पेन की पेरेंट्स का इस तरह से एक साथ जाना, बहुत ही दुखद है, बहुत ही दुखद है ये। Thank you, everyone. Renu. All three of you, Vijay, Rajesh, and Renu, you have given us a lovely insight into the kind of humans Mrs. and Mr. Malhotra were. I actually, many times I said this before and repeated, that I actually used to call them little gods on earth. Let me also share a small story before I proceed further. You know, I personally like to wear long socks with my shoes, but somehow the trend is of ankle length socks these days, and so that is what is generally available on Amazon and other sites as well. So per force I used to buy these small ankle length socks, and I used to wear them.
One day, good about 4 years ago, I had asked Satish Malhotra ji that where does he get his long socks from? Because he always used to wear long socks. He said he'll get back to me and he'll let me know. 4 days later, he presented me a beautiful pair of long football socks. Trust me, it's been my prized possession till now. And now, after his departure, it's become priceless. I shall keep this pair with me till I too move over to the other world where Satish and the energy have shifted. I'm sure it's a better place where they are at present. But ek shikayat hai unse. Wo shikayat ye hai ki aap chale to gaye, par chitthi na koi sandesh jaane wo kaun sa desh jahan tum chale gaye. और ये शिकायत दर्ज करने के लिए मैं बुलाना चाहूंगा आनंद सबरवाल को कि वो आए और उनसे ये रिक्वेस्ट करें और तरन्नुम में ये रिक्वेस्ट करें. आनंद सबरवाल प्लीज, द स्क्रीन इज ऑल योर्स. थैंक यू राजीव जी. खन्ना साहब ने अपनी एसोसिएशन के बारे में बताया मल्होत्रा जी के साथ, रेणु जी के साथ. मेरा तो साथ बहुत लंबा नहीं था, मैं एक साल से यहाँ हूँ, बट उस एक साल में भी काफ़ी क्लोजनेस उनसे हो गई थी. एक तो हमारा अड्डे का ग्रुप, ऑलमोस्ट डेली मिलना जिस बंदे से, हंसना खेलना, और उम्र का कभी हमें लगा ही नहीं कि इतने बड़े हैं हमसे, क्योंकि ही वुड ऑलवेज बी टॉकिंग टू अस एट अवर एज. एंड उसके अलावा एक छोटा सा एसोसिएशन और था जो कि हमारा कार्ड्स का भी प्रोग्राम कुछ बार बना, आपस में खेले, बहुत इंजॉय किया, वो भी आए हमारे घर, हम भी गए. मुझे बहुत तो समझ में नहीं आ रहा कि मैं उनके बारे में क्या कहूँ क्या ना कहूँ, पर ये गाना राजीव जी ने बताया वही गाता हूँ, उसके थ्रू मैं आई विल बी कन्वेइंग माई फीलिंग्स फॉर बोथ ऑफ देम. चिट्ठी न कोई संदेश हो, चिट्ठी न कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए. चिट्ठी न कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए. चिट्ठी न कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए, जहाँ तुम चले गए. किस दिल से लगा के थे जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए. एक राह भरी होगी हमने न सुनी होगी, जाते जाते तुमने आवाज तो दी होगी. हर वक्त यही है गम, उस वक्त कहाँ थे हम, कहाँ तुम चले गए. चिट्ठी न कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए, जहाँ तुम चले गए. किस दिल को लगाते थे जहाँ तुम चले गए, जहाँ तुम चले गए. Thank you.
हर चीज पे अशकों से लिखा है तुम्हारा नाम, ये रास्ते घर गलियां तुम्हें कर न सके सलाम। हाय दिल में रह गई बात, जल्दी से छुड़ा कर हाथ, कहां तुम चले गए। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश, जहां तुम चले गए, जहां तुम चले गए। इस दिल को लगा के थे, जहां तुम चले गए, जहां तुम चले गए, ओ जहां तुम चले गए, ओ जहां तुम चले गए। थैंक यू। हाँ जवाब गायकी आपकी आनंद, बहुत ही बढ़िया गाया आपने और बहुत ही एप्ट सॉन्ग चुना आपने। सफर को आगे बढ़ाते हैं और इससे पहले कि मैं प्रोफेसर नागेंद्र को इनवाइट करूं कि वो आके हमें अपनी कविता सुनाए, मुझे एक शेर याद आ रहा है, सोचता हूं मैं भी सुना ही दूं क्योंकि अभी तक आपने मुझे बोलने का मौका ही नहीं दिया। मल्होत्रा जी से कहना चाहता हूं मैं कि किसने कहा जुदाई है, किसने कहा, किसने कहा जुदाई है, जरूर किसी गैर ने यह खबर फैलाई। किसने कहा जुदाई है, जरूर किसी गैर ने यह खबर फैलाई है, शान से रहेंगे आप हम सबके दिलों में, इतने दिनों में आपने बहुत जगह बनाई है, इतने दिनों में आपने बहुत जगह बनाई है। दिल की गहराइयों से निकली आवाज को एक कविता का अंजाम दे रहे हैं प्रोफेसर नागेंद्र, जिनको मैं अब रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्क्रीन संभालें और अपनी कविता सुनाए। थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर नागेंद्र, स्क्रीन इज योर्स। बहुत शुक्रिया। मेरा रिश्ता उनसे बड़ा अजीब था, एक कवि और श्रोता का रिश्ता था, लेकिन सबसे गहरा रिश्ता जब बना मेरी कॉमन दोस्त विजय के साथ। जब मैं विजय के घर जाता और विजय जितनी देर में बैठता सतीश जी की बातें किया करता, तो मैं ताजुब रहता यार कितना गहरा रिश्ता है। और उसके बातों से जब रिश्ता की गहराई समझने लगा तो मेरी भी रिश्ता उनसे थोड़ी बहुत बनने लगी। यूं तो वैसे पार्टियों में उनके शलीके, उनके खास क्रिंच के पैंट और खास चमकदार टी शर्ट और बड़े रोमांटिक ड्रेस में जब उन्होंने पहली बर्थडे पार्टी दी, और उसी कुछ महीने पहले मैं एटीएस में आया था तो मैंने उनके लिए कविता बनाई और उन्होंने कहा इसे आप लिख के दोबारा भेजो, मुझे बेटी के पास भेजना। तो उन्हें बड़ा मजा आता है कविता सुनने में, और मेरा रिश्ता एक कवि और एक श्रोता के रूप में जो बना वो थोड़ा मैं अपने कवि के अंदाज में, जैसे ही राजीव ने मुझे ये दुखद घटना बताई रेणु जी का, और बहुत डिस्टर्ब हो गया उस दिन, और फिर उसके बाद जब तक कि मैं संभलूं दूसरी दुखद घटना आई उसी दिन मैंने लिखा था। और ये दोनों रचना लगभग, एक पहला जो मैंने लिखा वो मैं सुना रहा हूं, उसका नाम है निःशब्द। सचमुच में मैं अस्तब्ध था, मैं निःशब्द था, चुपचाप था, अनजाने में जो रिश्ते बन जाते हैं। कुछ पल होते हैं जो अनजाने रिश्तों में भी रिश्ते बना देते हैं, बड़े गहरे घाव कर देते हैं। पल होते हैं जो अनजाने रिश्तों में भी रिश्ते बना देते हैं, बड़े गहरे घाव कर जाते हैं। मैं निःशब्द था, स्तब्ध था, और एक के जाने के बाद जब तक कि मैं संभलूं, एक के जाने के बाद जब तक कि मैं संभलूं, दूजा भी निकल गया। ये कैसी बेरहमी थी, एक के जाने के बाद जब तक कि मैं संभलूं दूजा भी निकल गया, ये कैसी बेरहमी थी। चुपचाप मेरे सामने से, चुपचाप मेरे सामने से, इतना दूर जैसे ताश के पत्ते आपसे फिसल जाते हैं।
चुपचाप इतनी दूर की जैसे ताश के पत्ते हाथ से फिसल जाते हैं, जैसे तस्वीरों की भीड़ से न जाने रास्ते इधर से उधर कैसे निकल जाते हैं, अचानक गुजर जाते हैं। मूक रह जाता हूं निस्तब्ध, मूक रह जाता हूं निस्तब्ध स्तब्ध, खोजता हूं कुछ कहने को, खोजता हूं कुछ कहने को, एक शब्द मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस एक शब्द, एक शब्द तेरी यादें, यादें। तो ये मेरी पहली कविता थी, और आखिरी इससे जुड़ी हुई जो कविता है ये, उसके बाद मैंने जब गमगीन बैठा था तो मैंने बनाया, काश तुम थोड़ी देर और ठहर जाते सतीश और रेणु भाई, भाभी भाई हमसे बड़े थे और उनकी काश फितरत हुआ करती थी जब अड्डे में वो आते थे, बैठते थे चबूतरे पे और मुझे खास बात अकेले में बताया करते थे। अक्सर उनकी ड्रेस की जो सलीका रहता था वो इतना बारीक इतना खूबसूरत होता था कि मैं आकर के उनकी तारीफ किया करता था, और ठीक मेरे दोस्त मेरे ड्रेस के ऊपर मजाक खींचा रहते थे तो कहते थे देख सीख ले, उनसे कुछ सीख ले। काश तुम थोड़ी देर ठहर जाते, मेरी कविता सुन जाते, काश तुम थोड़ी देर ठहर जाते, मेरी कविता सुन जाते, और अकेले में धीरे धीरे मेरे पीछे आकर पीठ को थपथपाते। उनकी आदत थी सभी तालियां बजाते, बोर करते, बड़ाई करते, जो भी करते मजे लेते, इनकी आदत थी कि धीरे से आते, जब इनको अच्छा लगता तो ऐसे पीठ पे करते अच्छा था, और धीरे से खिसक जाते, कभी विजय के साथ कभी अकेले। याद है तुम्हारी नफासत अड्डे के चबूतरे पे जब चुपचाप कोने में आके बैठ जाया करते थे, याद है तुम्हारी नफासत जब अड्डे के चबूतरे पे आकर चुपचाप कोने में बैठ जाते थे, और वक्त पे आते थे लोग घड़ियां मिलाते थे, वक्त पे आते थे तुम घड़ियां मिलाते थे, हर लेट लतीफों को देख कर मुस्कुराते थे, कभी नहीं बोलते थे। मैं बहुत लेट लतीफों में माना जाता था, हर लेट लतीफों को देखकर मुस्कुराते थे, कुछ नहीं कहते, बड़े बेअदब से कहकहों के बीच में चुपचाप तालियों बजाते, गुनगुनाते, करीब आते और मेरी कान में बताते थे, मेरे करीब आते और कान में बताते थे तेरा नीकर का जीप खुला हुआ है, कान में बताते तेरा चैन खुला हुआ है, और जब तक कि मैं संभलूं लोग इसकी खबर लें और मेरा फालूदा निकल जाए, बातें बदल लेते, मुस्कुराते, धीरे से निकल जाते। नफासत थी दूसरे की इज्जत न उतरे, नफासत थी दूसरे की इज्जत न उतरे, और मुस्कुराते हुए निकल जाते। ऐसे सलीके को कौन नहीं जानता, आज भी लोग दाद देते, वक्त को ताबीज में बांध कर लोग समय मिलाते, जब वो क्लब से दौड़ करके मित्रों के पास जाते, थोड़ा ठहर जाते यार, थोड़ा ठहर जाते। काश तुम मेरी कविता सुनकर आज मेरी पीठ थपथपाते, आज मेरी पीठ थपथपाते। शुक्रिया। बहुत खूबसूरत अल्फाज आपके नागेंद्र भाई, आपके अल्फाजों में हम सब की जुबान की सदाकत थी, हम सब के जुबान की सच्चाई थी। थैंक यू वेरी मच। अब क्या बताएं, अब क्या बताएं, टूटे हैं कितने कहां से हम, अब क्या बताएं, टूटे हैं कितने कहां से हम, खुद को समेटते हैं यहां से वहां से हम। जिस दिन से जुदा वो हमसे हुए, इस दिल ने धड़कना छोड़ दिया है, चांद का रुख भी उतरा उतरा, तारों ने चमकना छोड़ दिया। दोस्तों आइए अब एक ऐसी गजल सुनते हैं जो रिसेंटली से मेरा मतलब है, आई थिंक इट वाज द 21st of February, एक गेट टुगेदर में राजीव बहल ने गाई थी और मल्होत्रा जी ने बहुत अप्रिशिएट की थी ये गजल। इनफैक्ट आई हैड कॉल्ड अप राजीव बहल एंड आई हैड रिक्वेस्टेड हिम टू सिंग दिस गजल फॉर अस टुडे। मैं चाहूंगा कि राजीव बहल हमको वो गजल सुनाए जिसका उन्वान है कि तुमने मेरी कब्र पे आके जो मुस्कुरा दिया, बिजली कड़क के गिर पड़ी, सारा दामन जला दिया।
I know for a fact that Malhotra ji really enjoyed listening it and when it was last sung by Rajiv Behl. तो इसलिए मैं राजीव बहल को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपने आप को अनम्यूट करें और अपना गला साफ करें और ये हमको ये गजल सुनाएं। ये गला साफ करना मैंने इसलिए बोला क्योंकि राजीव बहल अभी आप देखेंगे तीन चार बार ही अपने गला साफ करेंगे फिर ये गजल सुनाएंगे। आरती जी, सुजीत जी, आप लोग बहुत लकी हैं कि आपके पास ऐसे बढ़िया पेरेंट्स थे। वंडरफुल पीपल, वंडरफुल। इट्स एन इरिपेरेबल लॉस। और हम लोग अड्डे पे इवन अदरवाइज ही हैड ऑलवेज अ वेरी स्माइलिंग फेस जो हम लोग कभी नहीं भूल सकते, हमेशा याद करते हैं। आपको ये भी मालूम है कि उनकी आवाज थोड़ा भारी थी जो कि गजल के लिए बड़ी अच्छी थी, बल्कि हम लोगों ने कुछ टाइम हमने अप्रिशिएट भी किया और कहा कि भाई आपकी आवाज इतनी अच्छी है, आप इतनी अच्छा गजल खुद गाते हो। तो With a broad smile, he accepted. तो उनको याद करते हुए ये गजल मैं पेश करना चाहूंगा और मल्होत्रा जी को अगर ये अच्छी लगी तो मुझे बड़ा अच्छा लगे। एक शेर से स्टार्ट करता हूं। मरने के बाद भी मेरी आंखें खुली रही, आदत पड़ी हुई थी इन्हें इंतजार की। तुमने हमारी कब्र को आकर के मो मुस्कुरा दिया, तुमने हमारी कब्र पे आकर के मुस्कुरा दिया। बिजली चमक के यो गिरी, सारा कफन जला दिया। तुमने हमारी कब्र पे सोया हुआ था चैन से, सोया हुआ था चैन से, ओढ़े कफन मजार में, ओढ़े कफन मजार में, यहाँ भी सताने आ गए, यहाँ भी सताने आ गए, किसने पता बता दिया। तुमने हमारी कब्र पे खूब किया है आपने, उर्से शहीद नाज का, उर्से शहीद नाज का, टूटे हुए मजार पे, टूटे हुए मजार पे आकर दिया जला दिया। तुमने हमारी कब्र, हमारा तुम्हारा फैसला होगा खुदा के रूबरू, होगा खुदा के रूबरू,
तुमने तो देख खींच ली, देख मीन्स तलवार, तुमने तो देख खींच ली, हमने भी सर झुका दिया, तुमने हमारी आग पे हमारा तो मारा फैसला होगा खुदा के रूबरू, होगा खुदा के रूबरू, हमारा तुम्हारा फैसला होगा खुदा के रूबरू, होगा खुदा के रूबरू, तुमने तो देख की चली, हमने भी सर झुका दिया, अब ना कहीं ये गा कभी, अब ना कहीं ये गा कभी, दवाए इश्क है गला, दवाए इश्क है गला, हमने तुम्हारे इश्क में, हमने तुम्हारे इश्क में मर कर तुम्हें दिखा दिया, तुमने हमारी कब्र पे। बहुत खूब राजीव, बहुत ही बढ़िया गाया आपने, एंड आई एम श्योर मिस्टर मल्होत्रा वुड बी क्लैपिंग अप देयर. And now, ladies and gentlemen, we are left with only two more performances. And incidentally, both of these are all-time favorites of Mr. Malhotra himself. I'm sure all of us are aware that at 80, Mr. Malhotra was the youngest member of our club. For him, age was not just a number. It was an insignificant number. His philosophy was that umr ka badhna to dastoor hai jahan hai. उम्र का बढ़ना तो दस्तूर जहां है, महसूस ना करो तो बढ़ती कहां है, महसूस ना करो तो बढ़ती कहां है. नो वंडर देन दैट इज ऑल टाइम फेवरेट नज़्म वाज अभी तो मैं जवान हूं, एंड ही मस्ट हैव संग दिस फॉर अस आई थिंक अम्प्टी नंबर ऑफ टाइम्स. टुडे दिस विल बी संग बाय द सुर सम्राट ऑफ आर ग्रुप आलोक सहदेव. I invite Alok to unmute himself and sing this nazm for us and for Mr. Malhotra, please. Alok Sahdev. Yeah, sure, Rajit. My privilege. I was really fan of his voice quality. मैं तो कहता था कि ऐसी बात मुझको दे तो शायद हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाएँ. His rich voice, and a very good selection of songs. Most of the songs, even we didn't never knew those songs, but he was very good at that, choosing a song. This particularly, this one is the one which only I can sing because, you know, I can sing this because other songs I don't remember. I never knew those songs. So this is a song I'm going to try in his memory and let's see how it succeeds. It's a very old song. The words are also very difficult, but still I'll try and do justice to this. I'll just sing this Tanpura and see. अभी तो मैं जवान हूँ, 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 हवा भी खुशगवार है, गुलों पे भी निखार है, तरंग में हजार है,
बाहर पुर बाहर है कहाँ चला है साकिया, इधर तो लौट इधर तो आ, इधर तो लौट इधर तो आ, अरे ये देखता है क्या, उठा सुबह सुबह उठा, चमन की सिमत कर नजर, चमन की सिमत कर नजर, समा तो देख बेखबर ये काली काली बदलियां, ये काली काली बदलियां, उफक में हो गई आया, वो एक हजूमे में कशा, सुवे में कदारवा, ये क्या गुमा है बदनुमा, समझना मुझको नातवा, ख्याल जो हद अब कहाँ, अभी तो मैं जवान हूँ, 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 ये गश्त कोह सार की, ये सैर जुए वार की, ये बुलबुलों के चह चहे, ये गुरुखों के कह कहे, किसी से मेल हो गया तो रंजो फिक्र खो गया, कभी जो वक्त सो गया, ये हंस गया वो रो गया, ये इश्क की कहानियाँ, ये इश्क की कहानियाँ, ये रस भरी जवानियाँ, उधर से मेहरबानियाँ, इधर से लंत रानियाँ, ये आसमान ये जमीन, ये आसमान ये जमीन, ये आसमान ये जमीन, नजर राहा दिल नशी, उन्हें हयात आफरी, भला मैं छोड़ दूं यही, ये मौत इस कद्र भरी, मुझे न आएगा यही, नहीं नहीं अभी नहीं, अभी नहीं अभी नहीं, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ, पिलाए जा पिलाए जा, पिलाए जा पिलाए जा, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ। बहुत बेहतरीन आलोक, बहुत ही बेहतरीन गाया आपने। I think just what Mr. Malhotra would have ordered this evening. Hafiz Jalandhari sahab ki ye ghazal hai jisko Malika Pukraj ne amar kar diya tha aur aaj aapki awaaz mein sunke maza aa gaya. It has difficult words, difficult to pronounce, but somehow I try to do justice to this. God knows. Isme jitna samajh aata hai wo yahi hai ki abhi to main jawan hu. Abhi to main jawan hu. Ek ko samajh bhi aata hai. Ek ko samajh aata hai. Pilaya ja, pilaya ja, pilaya ja, pilaya ja. So, thank you very much. You sang very well. Malhotra ji ke liye kehta hu ki aapko bhul jaye, aapko bhul jaye umr guzarne ki baat, aapko bhul jaye umr guzarne ki baat hai, aapko nahi yakeen ye aur baat, jab tak rahegi saans tab tak rahoge yaad, ye saans toot jaye to aur baat hai, milke bichhadna dastoor hai zindagi ka, मिलके बिछड़ना दस्तूर है जिंदगी का, एक यही किस्सा मशहूर है जिंदगी का, बीते हुए पल कभी लौट कर नहीं आते, ये ही सबसे बड़ा कसूर है जिंदगी का। दोस्तों, हम आज की शाम की आखिरी पादान आखिरी मंजिल पर पहुंच गए हैं। इट हैज बीन अ लवली जर्नी, वेरी गुड जर्नी सो फार, एक्सेप्ट फॉर दैट लिटिल हिकअप वेयर आई लॉस्ट कॉन्टैक्ट विद एवरीबॉडी, बट बाय एंड लार्ज आई थिंक इट्स बीन अ गुड प्रोग्राम, एंड अ फिटिंग फिनाले वुड बी अनदर ऑफ हिज फेवरेट सॉन्ग, which was originally sung by Master Madan, and recently it was rendered by Mr. Malhotra himself. I think that's about a month and a half ago. He sang the song for us in our morning meeting. This song is my personal favorite as well, and to sing this song
I will once again invite Mr. Sushil Likha. Ironically, this song echoes the thoughts of each one of us for Mr. and Mrs. Malhotra. The lyrics go like this. Aayye, aa jaiye, yun na reh reh ke hame tarsaiye. Over to you, Mr. Likha. Likha saab. Yeah, thank you. मल्होत्रा साहब ने इस गाने को सुनाने के पहले हमें इसकी स्टोरी भी सुनाई थी कि कैसे मास्टर मदन जिन्होंने इसको गाया ही लिव्ड फॉर अ वेरी लॉन्ग वेरी शॉर्ट लाइफ यू नो ही जस्ट डाइड एट द एज ऑफ 13 और 15 ईयर समथिंग लाइक दैट और उसमें ही जो है उन्होंने कम से कम 8 गाने रिकॉर्ड किए अपने और ये उनका एक फेवरेट गाना है जिसे हमें मल्होत्रा साहब ने भी सुनाया था तो मैं आज इसे पेश कर रहा हूँ आई ओनली होप आई एम एबल टू सिंग लाइक हिम यू नो बिकॉज ही हैड अ वेरी नाइस वॉइस ऑल्सो यू न रह रह कर हमें तरसाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए आइए आ जाइए आ जाइए आइए आ जाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए मेरी दुनिया मुंतजर है आपकी मेरी दुनिया मुंतजर है आपकी मेरी दुनिया मुंतजर है आपकी अपनी दुनिया छोड़ कर आ जाइए अपनी दुनिया छोड़ कर आ जाइए यूं न रह रह कर हमें तरसाइए यूं न रह रह कर हमें तरसाइए फिर वही दानिस्ता ठोकर खाइए फिर वही दानिस्ता ठोकर खाइए फिर वही दानिस्ता ठोकर खाइए फिर मेरी या गोश में गिर जाइए फिर मेरी या गोश में गिर जाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए आखिरी पैरा है ये हवा सागर ये हल्की यातिनी ये हवा सागर ये हल्की चांदनी जी में आता है यहीं मर जाइए जी में आता है यहीं मर जाइए जी में आता है यहीं मर जाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए यू न रह रह कर हमें तरसाइए आइए आ जाइए आइए आ जाइए
बहुत ही बढ़िया यकीन मानिए ऊपर मल्होत्रा साहब बैठे भी तालियां बजा रहे होंगे इस वक्त. थैंक यू वेरी वेरी मच लेखा जी एंड थैंक यू एवरीवन एल्स आल्सो फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम टुडे. लाइफ इज सो अनसर्टेन दीस कोरोना टाइम्स दैट आई एम ग्लैड वी हैव बीन एबल टू गेट टुगेदर दिस इवनिंग एंड यू नो रिमेंबर आवर डिपार्टेड फ्रेंड्स. द फैक्ट इज ऑल ऑफ अस हैव टू लीव वन डे, सम सूनर देन अदर्स. नो वन विल एस्केप दैट फेट. ना दिए का है ना हवा का है, ना दिए का है ना हवा का है, यहाँ जो भी कुछ है खुदा का है. यहाँ ऐसा कोई दिया नहीं जो जला हो और बुझा ना हो. इवन दो वी ऑल नो दिस रियलिटी, येट यहाँ हर शख्स हर पल हादसा होने से डरता है. यहाँ हर शख्स हर पल हादसा होने से डरता है. खिलौना है जो मिट्टी का, पना होने से डरता है. न बस में जिंदगी इसके, न काबू मौत पर इसका, मगर इंसान फिर भी कब खुदा होने से डरता है. न बस में जिंदगी इसके, न काबू मौत पर इसका, मगर इंसान फिर भी कब खुदा होने से डरता है. अजब ये जिंदगी की कैद है, अजब ये जिंदगी की कैद है कि दुनिया का हर इंसान रिहाई मांगता है पर रिहा होने से डरता है. किशन बिहारी नूर साहब कहते हैं कि जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं, जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं और क्या जुर्म है पता ही नहीं. जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं और क्या जुर्म है पता ही नहीं. जिंदगी मौत तेरी मंजिल है, दूसरा कोई रास्ता ही नहीं. कितनी सच्ची बात कही है कि जिंदगी मौत तेरी मंजिल है, दूसरा कोई रास्ता ही नहीं. दोस्तों मौत से कैसा डर, मेरा सवाल है कि मौत से कैसा डर, मिनटों का खेल है. मौत से कैसा डर, मिनटों का खेल है. आफत तो जिंदगी है, जीवन भर की जेल है. आफत तो जिंदगी है, जीवन भर की जेल है. इस जिंदगी और मौत की आंख मिचोली में अगर हम अपने बिछड़े हुए दोस्तों को इस तरह से याद करें जिस तरह की वो चाहते हैं उन्हें याद रखा जाए, तो मेरी समझ में इससे बड़ी श्रद्धांजलि हो ही नहीं सकती. Now, before I declare our program closed and before we have an open house for a couple of minutes, I would request Aarti, Mr. Malhotra's daughter, to say something to all the friends of your dad, please. Aarti, can you unmute yourself, please? I really don't know what to say, except for a heartfelt thank you to each one of you for giving such a beautiful tribute to my parents. Every child thinks their parents are special. I'm no different. But a gathering like this has made me realize that they were indeed truly special to have given and received so much love in such a short time. For those of you who don't know, Mama and Papa had been here for 3 years, 9 months, as Rajiv Ji and I discussed. But before that, there had been a tragedy in the family and we had lost their son, my brother. And from the time that we had lost him to the time that they moved to Noida, they were forced by me to come here so that we could be with them. In that interim, they were not a very happy couple. They always put up a show, but some light in them had gone out. And I want to thank each one of you, Vijay uncle, Sunita auntie, who were their backbones that I knew of, and all of you here for bringing that light back in their life. I can very confidently tell you that Mama and Papa were very, very happy in the last almost 4 years. And I have all of you to thank. Yes, they gave a lot of love, but they received a lot of love too. And for that, both Sujit and I and Aryan, we are very, very grateful for that. Thank you
once again for all the love, the respect, the admiration that you have showered upon them. It's a very, very special tribute indeed. I would like to end with something the way my father would have. I would like to quote some of his favorite lines from one of his favorite movies sung by one of his favorite singers. I will just do a stanza because my voice and my situation would not allow me to go further. Here goes. Papa, I hope I do justice to this for you. Kal khel mein hum ho na ho, gardish mein tare rahenge sada, bhoolenge hum, bhoologe tum, par hum tumhare rahenge sada, rahenge yahi apne nishaan, iske siva jaana kahan, jeena yahan, marna yahan, iske siva jaana kahan, ji chaah jab humko awaaz do, hum hai yahi, hum the jahan, apne yahi, dono jahan, iske siva jaana kahan. Thank you. Thank you. That was lovely, Aarti. That was very, very well sung. I'm sure your dad, your mom would be very, very, very proud of you. And let me tell you, whenever we spoke to them about you, they had always, there was a glow on their face. They were really proud of you. So what I'll do is I'll declare the session an open house. We'll all unmute ourselves and we can discuss briefly before we sign out. Just one last share, I'll just read out. Ki aasma ke tare aksar poochte hain humse. Aasma ke tare aksar poochte hain humse. Kya tumhe aaj bhi intezaar hai unke laut aane ka? Aasma ke tare aksar poochte hain humse. Kya tumhe aaj bhi intezaar hai unke laut aane ka? और ये दिल मुस्कुरा के कहता है मुझे अब तक यकीन ही नहीं हुआ उनके जाने का, मुझे अब तक यकीन नहीं हुआ उनके जाने का. दिस इज अ फैक्ट. इट्स लाइक आई सेड, इट्स एब्सोल्युटली अनरियल. वी जस्ट लॉस्ट देम इन नो टाइम, बट लाइक आई सेड, दे हैव लेफ्ट अस विद वेरी वेरी हैप्पी मेमोरीज एंड वेरी प्लेजेंट मेमोरीज. वी आर गोइंग टू लिव विद दैट. वी आर गोइंग टू लिव विद दैट. इट्स एन ओपन हाउस. वी कैन ऑल डिस्कस व्हाटएवर यू वांट. एंड I would just say one word. Thanks to Mr. Rajiv Chopra for organizing such a big, big, big event. Big salute to Mr. Rajiv Chopra. Please give a big, big hand to Mr. Rajiv Chopra. Thank you, Rajiv. And thanks to Aarti and Sujit for attending this. Doc and Aarti, God bless you all. Thank you so much for having us. Thank you. Thank you for organizing this musical farewell tribute to Mama and Papa. Really appreciate it. Thank you. Sujit, thank you very much for being with us today. I'm glad that you were there throughout the program. Very, very happy. Dr. Sujit Nagrat really worked very hard for everyone, for both of them, but he could not do anything. Every prayer was with him, but Dr. and Aarti could not do anything. We could only pray, but Rajesh, there's something which I've said earlier also, I'm merely repeating it. It's the fact that whenever any friend leaves, it's painful. But this time, the pain was magnified or multifold, I would say, only because we were unable to be of any help and any support to Sujit and Aarti. Means the kind of kinship we had with Renu and Satish Malhotra ji, there's nothing that we could do. We've not been able to give any kind of help, any support to them, especially in this time, between the most difficult time of their lives, and we were not there. It's very, very painful. But then times are such, there's nothing that anybody can do.
I'm sure sitting up there, even Mr. Malhotra and Mrs. Malhotra, they would also realize that difficult times. But Mr. Chopra, thank you very much for your big efforts, big achievements, and your hard work. Thank you very much. No, there's nothing. It's all of us collectively we have been able to put together. Thanks to Naginder Singh for giving us this platform. Otherwise, again, we would have had to log in 2, 3, 4 times. But fortunately, we had the platform with Professor Naginder Singh, and that helped. That helped. Yeah. Thank you, Naginder Singh ji. Thank you very much. Thank you. Thank you. So, ladies and gentlemen, if there's nothing else that anybody would like to say, we'll sign off. Just want to say morning. Thank you again. Thank you once again. Thank you Ati, so much. Thanks to you. So thanks to you much. For being us. Thanks to you for attending the program and sitting right through. This is just really, a tribute. Really nice. I'm actually thanking all of you for the wonderful years that you gave them and the memories that will now stay with us forever. Thank you for all the love. Okay. Bye-bye, everyone. I'm ending the program.